तो आज हम आपके सामने लाए हैं ब्लूटूथ जो आहूजा के एम्पलीफायर में हम लगाने जा रहे हैं। तो इसमें हम लगाएंगे। इसमें लगाने के बाद जो हो रहा है, इसमें हमिंग का प्रॉब्लम है। तो इस हमिंग को हम दूर करने की कोशिश करते हैं। आइए देखते हैं। ये देखिए, अभी ये देखिए, जब हम वॉल्यूम खोल रहे हैं तो हमिंग बहुत ज़्यादा हो रहा है। इस हमिंग को दूर करने के लिए ये देखिए, हमने सारा लीड लगा दिया है। अब इसका हम हमिंग, ये देखिए, यहाँ हमने बॉडी से अर्थ लिया है और बॉडी से अर्थ लेने के बाद इसका हम जो इसका एम्पलीफायर की जो इनपुट है लेफ़्ट राइट, उस इनपुट वाले पॉइंट पे ये देखिए दोस्तों, ये डायल लेफ़्ट यानी डायल एल है, ग्राउंड है DACR, जो ये राइट चैनल है। इसके बीचों बीच में हम ग्राउंड दे देंगे। जब हम इसके बीच में इस ग्राउंड पे जब ग्राउंड देंगे तो ये हमारा जो हमिंग का प्रॉब्लम है, वो हमिंग का प्रॉब्लम दूर हो जाएगा। देखिए, एक ग्राउंड दिख रहा है। इस ग्राउंड में जो हम ऑक्स जो हमें ये लगाए हैं, इसकी इनपुट, एम्पलीफायर की इनपुट लेफ़्ट राइट, तो इसके बीचों बीच वाले इसमें लगाएंगे, हमिंग दूर हो जाएगा। ये देखिए, ग्राउंड मैंने बॉडी से लिया हुआ है। ये देखिए, बंद हो गया इसकी हमिंग। ये देखिए, अब इसको हम सोल्डरिंग कर देंगे। सोल्डरिंग करने के बाद हम चलाएंगे, देखते हैं चला के। तो अब तो हम एक ही मोबाइल से वीडियो बन रहा है, तो हम चला के नहीं दिखाएंगे, बाद में इसका हम वीडियो बना देंगे। ओके।